दुनिया में कितने सारे स्पेस एक्सप्लोरेशन का काम चल रहा है हम लोगों को पता ही नहीं रहता। तो आज मुझे पता चला बोइंग स्टारलाइन का एक मिशन के बारे में जिसका नाम है ऑर्बिटल फ्लाइट टेस्ट और OFT-2। ये बेसिकली 10 दिन का टेस्ट मिशन है विदाउट द इन्वॉल्वमेंट ऑफ एनी ह्यूमन बीइंग्स। और इसका काम ज्यादा कुछ नहीं, फ्लोरिडा से ये लॉन्च करेगा, फिर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में जाके ये डॉक करेगा और 10 दिन तक स्पेस स्टेशन के साथ जुड़ा रहेगा। इसका लॉन्च होना चाहिए था दिसंबर 2019 में, लेकिन बहुत सारे सॉफ्टवेयर ग्लिच के लिए ये मिशन को डिले करना पड़ा। तो अभी भी वो मिशन डिले होता जा रहा है। ऐसे ही बहुत सारे इंटरेस्टिंग टेक न्यूज के लिए फॉलो करो।